पश्चिमी सिंहभूम जिला के अंतर्गत चाईबासा के जितने भी स्टूडेंट्स गृहपति के पद पर नियुक्ति यानी सेकंड लिस्ट आपका जारी हो चुका है, जो कि टोटल आपका 5 स्टूडेंट का आपका सेकंड लिस्ट आपका जारी हो चुका है और उसका टाइपिंग टेस्ट आपका 17/7/2025 को सुबह 11 बजे आपका होने वाला है, जो कि आपको हिंदी एवं अंग्रेजी टाइपिंग जाँच परीक्षा समाहरणालय चाईबासा में आयोजित किया गया है। जी हाँ, आपका टाइपिंग टेस्ट आपका डीसी ऑफिस यानी आपका जो चाईबासा के डीसी ऑफिस है वहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। टोटल 5 स्टूडेंट का आपका इसमें नाम आया है, आप अपना नाम देख लेंगे। इसमें टोटल 5 स्टूडेंट्स का नाम है, जो कि वसीम अकरम, नीलम कुमारी, शिवानी दास, रवि महतो और सावित्री गोप। ये 5 स्टूडेंट का आपका हिंदी और अंग्रेजी में आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो आप लोग अपने समय अनुसार अपना टाइपिंग टेस्ट देने के लिए डीसी ऑफिस 17/7/2025 को चले जाएं। जय हिंद, जय भारत।